हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू पेरेंटिंग इंडिया। मौसम के बदलने पे बच्चों को सर्दी ज़ुकाम का होना, बच्चों की नाक का बंद होना, सोते समय खरखर की आवाज़ का आना, नाक का बहना, बच्चों की पसलियों का चलना, इस तरह की समस्या आम समस्या हो जाती है। स्पेशली जो बच्चे छोटे बच्चे होते हैं, यानी 2 साल से छोटे बच्चों को ये बीमारियाँ बहुत जल्दी पकड़ लेती हैं। तो आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे बच्चों की सर्दी ज़ुकाम खांसी इन सब को जल्दी से जल्दी ठीक किया जाए। क्योंकि सर्दी ज़ुकाम खांसी होने के केस में बच्चा ना तो ठीक से खा पाता है, ना सो पाता है, ना वो दूध पी पाता है, बहुत परेशान हो जाता है। तो कुछ ऐसे टिप्स हम इस वीडियो में बताएंगे जो बच्चों को बहुत ही जल्दी हील करेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए हुए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें, ताकि आप हमारी पेरेंटिंग और प्रेगनेंसी से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो दोस्तों, इस वीडियो को एंड तक देखिए, क्योंकि एंड में हम कुछ ऐसे टिप्स बताएंगे जिससे बच्चों को बदलते मौसम में सर्दी जुकाम के चांसेस बहुत कम हो जाएं। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। सबसे पहला पॉइंट है, अगर बच्चे की पसली चल रही है तो उस केस में एक प्याज को लीजिए, उसे कद्दूकस कर लीजिए, उसका रस निकालिए, उसको हल्का गुनगुना करिए रस को, और उस गुनगुने रस को बच्चों की पसलियों पर यानी रिब्स पे लगाइए। ऐसा आपको दिन में 2 बार करना है। आप देखेंगे कि एक ही दिन में बच्चे की पसलियों का चलना बहुत हद तक कम हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी जुकाम हो रहा है, उनकी नाक बहुत बह रही है, खांसी हो रही है, तो उस केस में एक अदरक लीजिए, उसका रस निकाल लीजिए। रस इतना होना चाहिए कि 1 चम्मच स्पून जो है एक होना चाहिए। तो उस रस में थोड़ा सा शहद मिलाइए, उसे हल्का गुनगुना करिए, उस गुनगुने रस को बच्चे को पिला दीजिए। ये 6 मंथ से बड़े बच्चे के लिए है। उसके बाद में आप देखेंगे दिन में आप 2 बार पिलाइए, तो थोड़े ही दिनों में यानी 1 से 2 दिन में बच्चे की सर्दी खांसी ज़ुकाम काफ़ी हद तक कम हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, जायफल लीजिए। जायफल को चकले पे हल्का सा पानी डाल के घिस लीजिए, तो ब्राउन कलर का एक पेस्ट बनेगा। उस पेस्ट को, अगर बच्चा 6 महीने से छोटा है तो डायरेक्ट बच्चे के माथे पर, बच्चे की पीठ पे और बच्चे के सीने पे लगाइए। ऐसा दिन में आपको 2 से 3 बार करना है। और अगर बच्चा 6 महीने से बड़ा है तो उस केस में जो पेस्ट बना है उसमें हल्का सा पानी मिला के बच्चे को पिला दीजिए, या अगर बच्चा ऐसे नहीं पी रहा है तो हल्का सा शहद मिला के बच्चे को पिलाइए। ये भी दिन में आपको 2 बार करना है। तो आप देखेंगे कि 2 दिन में बच्चे की कितनी भी ज़्यादा सर्दी जुकाम हो रहा है वो बहुत हद तक ठीक हो जाएगा। नेक्स्ट पॉइंट है, अगर आप इंस्टेंट रिज़ल्ट देखना चाहते हैं, उस केस में विक्स आता है बच्चों का, जो 3 महीने से बड़े बच्चों पे आप यूज़ कर सकते हैं। आप वो विक्स लीजिए, बच्चों के पैर के तलुए पे लगाइए, बच्चे के सीने पे लगाइए और बच्चे की पीठ पे लगाइए। लेकिन आपको ऐसे टाइम पे लगाना है जब बच्चा सोने वाला हो, ताकि आप उसे चादर उड़ा के सुला सकें। इससे गर्माहट बनेगी और बच्चा मुश्किल से 10 मिनट में एकदम ठीक हो जाएगी। उसका जो नाक का ब्लॉकेज था वो भी ठीक हो जाएगा, जो उसके जो है सांस लेने में दिक्कत हो रही थी वो भी ठीक हो जाएगी। बच्चे की सर्दी जुकाम काफ़ी हद तक ठीक हो जाएगा। ये बहुत ही सेफ़ है। इसमें जो इंग्रेडिएंट यूज़ हुए हैं वो भी नेचुरल इंग्रेडिएंट यूज़ हुए हैं जो आपके बच्चे के लिए सेफ़ हैं। तो आप 3 महीने से बड़े बच्चे पे इसे यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब कुछ बात करते हैं कि क्या ऐसी टिप्स हैं जिससे बच्चों को बदलते मौसम में सर्दी जुकाम कम से कम हो। तो फर्स्ट पॉइंट है कि बच्चों की मालिश के लिए आप सरसों का तेल लीजिए, उसमें अजवाइन डालिए और उसे अच्छे से खौला लीजिए। फिर जब वो ठंडा हो जाए तो उसे छान के किसी डिब्बे में भर लीजिए और हफ्ते में 2 बार बदलते मौसम में बच्चे की मालिश करिए। इससे बच्चों को सर्दी जुकाम होने के चांसेस बहुत हद तक कम हो जाते हैं। इस तेल को बनाने की विधि हमने अपनी एक पुरानी वीडियो कि बच्चों की मालिश किस मौसम में किस तेल से करनी चाहिए उसमें बताई है, आप वो वीडियो देख सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चों को फ्रिज से निकाल के डायरेक्ट कोई चीज़ मत खिलाइए। क्योंकि फ्रिज से निकाल के जब हम कोई डायरेक्ट चीज़ खिला देते हैं बच्चे को, तो बच्चों को सर्दी जुकाम खांसी होने के चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं। आप फ्रिज से निकाल के सामान को बाहर रख दीजिए आधे घंटे के लिए कम से कम, उसके बाद ही बच्चे को खिलाइए। इससे बच्चों में सर्दी खांसी जुकाम होने के चांसेस बहुत हद तक कम हो जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, बच्चों को चांदी के बर्तन यानी चांदी की कटोरी और चांदी के चम्मच से खाना खिलाइए। हम अपने बेबी को शुरुआत से 6 मंथ से उसने खाना शुरू किया था, तब से अब तक चांदी के बर्तन में ही खाना खिला रहे हैं और टचवुड उसकी इम्यूनिटी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। चांदी से बच्चों की इम्यूनिटी बहुत स्ट्रॉन्ग होती है और बच्चों को जितने भी ये इन्फेक्शन होते हैं वो होने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो आप कटोरी चम्मच चांदी की लीजिए, उससे बच्चों को खाना खिलाइए। ये 1 टाइम इन्वेस्टमेंट होता है जो बच्चों के लिए बहुत हेल्पफुल है। हमने इस पर एक सेपरेट वीडियो भी किया है कि बच्चों को चांदी के बर्तन में खाना खिलाने के क्या फ़ायदे होते हैं, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों, ये कुछ ऐसे टिप्स हैं जो आपके लिए बहुत हेल्पफुल हो सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू दोस्तों।